जय माँ कालखा। और भक्तों, मैं आपके लिए एक शॉर्ट वीडियो और लेके आई हूँ। और जो मेरे भाई हैं वो परेशान होते हैं और पूजा पाठ भी कर रहे हैं, और वो ब्रह्म मुहूर्त में उनको 3 बजे से लेके और सुबह के 5 बजे तक या 4 बजे तक उनको शुम जग जाते हैं और अपने आप आंखें खुल जाती हैं हर रोज़। एक दिन नहीं, आज खुल गई, कल खुल गई, परसों खुल गई, फिर रुक जाता है 1 दिन 2 दिन, फिर ऐसे होता रहता है। तो आपको समझ जाना चाहिए कि भगवान हमें इंडिकेट कर रहे हैं, संकेत दे रहे हैं किस चीज़ का, कि उठो और आप मेरी सेवा करो, पूजा पाठ करो, धूप बत्ती करो, अगरबत्ती लगाओ, जाप करो। वो आपको संकेत देते हैं, लेकिन कोई कोई समझ नहीं पाते हैं इन संकेतों को। तो उनको समझें और उठें और अपने इष्ट देव की पूजा पाठ में लग जाइए। भगवान का एक आदेश है, भगवान को भेजा हुआ आपको, कि आप उठ के मेरी पूजा पाठ करें, अर्चना करें। इसको समझना चाहिए। धीरे धीरे जब आप आगे बढ़ोगे तो आपको समझ में आने लग जाता है। तो आप उठ के अपने इष्ट देव की पूजा पाठ करें। और एक बात और बताती हूँ कि किसी किसी भाई को या बहन को कि कान में सुबह सुबह ब्रह्म मुहूर्त में कान में, जैसे कि मेरे भी पहले आती थी, आरतियों की आवाज़ आती है, शंख नगाड़े घंटियाँ बज रही हैं मंदिर की, कानों में ऐसा लग रहा कहीं पे आरती हो रही है। तो ये भी एक भगवान का संकेत होता है, भगवान हमें जगा रहे हैं, यूनिवर्सल हमारे कोई मैसेज भेज रही है कि हम उठें, भगवान की सेवा करें। तो आपको ये संकेत समझना है और उठ के अपने इष्ट देव की पूजा पाठ करनी है। और भगवान ने आपको, स्वयं भगवान ने चुना है आपको अपने लिए। तो आप उठें और उनकी सेवा करें, और जिससे आपकी उनकी कृपा मिले आपको। और आपके जो भी परेशानियां तकलीफ़ें हैं भगवान स्वयं ख़त्म कर देते हैं। सब परेशानियां ख़त्म करके आपको स्वस्थ करते हैं और आपकी मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं। आप उनका नाम जप करें, पूजा पाठ करें, उनका मंत्र जप करें, आपकी ऊर्जाएं बढ़ेंगी, सकारात्मकता आएगी आपके अंदर, आपके चारों तरफ घर में सकारात्मकता आएगी। आपका शरीर पवित्र होगा, आपके विचार पवित्र होंगे, आपके बोलने का जो लिहाजा है ना वो भी चेंज हो जाएंगे। जब आप इस लाइन में आते हो और ये चीज़ें करने लगते हो तो अपने आप एक निर्मल पवित्र हृदय बन जाता है आपका भक्तों। तो आप इन चीज़ों को समझे, छोटे छोटे भगवान संकेत देते हैं, आपको समझना चाहिए और आप आगे बढ़ें। और मेरी वीडियो और मेरी जानकारी अच्छी लग रही है तो मेरा यूट्यूब चैनल माँ कालखा दरबार के नाम से है, आप लाइक करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को आगे बढ़ाएं अगर आपको लगती है। और आप आइकॉन, जो बेल आइकॉन बना है उसको प्रेस करें, जिससे मैं वीडियो डालती हूँ सबसे पहले आपके पास पहुँचें। तो जय माता दी भक्तों, जय माँ कालका, जय बाबा भैरू।